Hi friends, इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट द हाइड्रोजन क्लोराइड. तो जो ग्लोबर थे, ही प्रिपेयर दिस एसिड इन 1648 एंड इन्होंने कैसे प्रिपेयर किया? बाय हीटिंग द कॉमन सॉल्ट विद द कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड. तो इन्होंने कॉमन सॉल्ट और सल्फ्यूरिक एसिड को आपस में हीट किया एंड दिस लेड टू द फॉर्मेशन ऑफ द HCl. Davy in 1810 showed that it is a compound of hydrogen and chlorine. So this was the discovery about the discovery of the hydrogen chloride. Now we will discuss about the preparation of the hydrogen chloride. So in laboratory it is prepared by heating sodium chloride with concentrated sulfuric acid. So jab hum NaCl ko H2SO4 ke sath react karate hain to kya banta hai hamara NaHSO4 plus HCl. And जब ये NaHSO4 को हम NaCl के साथ react कराएंगे, तो ये भी क्या देगा? Further Na2SO4 plus HCl. And this HCl can be dried by passing it through the concentrated sulfuric acid. Now comes the properties of the hydrogen chloride. It is a colorless and pungent smelling gas. इसकी smell is very pungent. It is easily liquefied to a colorless liquid having the boiling point of 189 Kelvin and it freezes to a white crystalline solid jiska freezing point kitna hota hai 159 Kelvin and it is extremely soluble in water and water mein jaake ye kaise ionize karega HCl plus water gives H3O plus aqueous plus Cl minus aqueous and iska K jo hai wo hai around 10 raised to the power 7. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक बहुत अच्छा एसिड है क्योंकि इसका के जो है वो बहुत ज्यादा है एंड इसका जो एक्वस सॉल्यूशन होता है उसको हम क्या कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड. तो हाइड्रोजन क्लोराइड का अगर आप एक्वस सॉल्यूशन ले लोगे दैट विल बी द हाइड्रोक्लोरिक एसिड. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हाई वैल्यू ऑफ डिसोसिएशन कॉन्स्टेंट इंडिकेट्स दैट इट इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग एसिड इन वॉटर. जब ये रिएक्ट करता है विद NH3 तो क्या देता है ये? It gives the fumes of NH4Cl. So, jab hamara NH3 aur HCl react karenge, this is going to give the fumes of NH4Cl. Agar aap 3 parts of HCl aur 1 part of HNO3 ko mix karte ho, to kya banta hai yahan pe hamara aqua regia. This is very important and it's for sure going to come into your exam. So, yahan pe jab 3 parts of HCl और 1 part of HNO3 को react किया जाता है, this leads to the formation of aqua regia. And this aqua regia which is formed, it is used for dissolving the noble metals like gold, platinum. तो आपने देखा होगा कि जब आपकी gold की jewelry जो होती है, वो खराब हो जाती है, blackish से हो जाती है, तो आप उसको जब jeweler के पास लेके जाते हो, तो वो उसको एक solution में डालते हैं, that is the aqua regia. तो वहाँ पे क्या होता है कि जो gold है हमारा वो clean हो जाता है. So, ये हमारा aqua regia होता है. तो ये हमारा gold है और ये जब हमारा react करता है with the HNO3 और HCl तो यहाँ पे एक complex form होगा that is the tetrachloroaurate. This is the tetrachloroaurate 3 और साथ में हमारा क्या बनेगा NO and H2O. ऐसे ही platinum अगर हमारा H plus NO3 minus और Cl minus that is the HCl और HNO3 के solution में इसको डालेंगे तो क्या बनेगा यहाँ पे PtL6 2 minus और साथ में NO plus water. तो इस तरीके से aqua regia में जाके ये complex जो है वो form होते हैं. Hydrochloric acid it decomposes the salts of weaker acids जैसे कि carbonates, hydrogen carbonates, sulfides. तो Na2CO3 जो हमारा बेस है ये रिएक्ट करेगा HCl के साथ एंड सॉल्ट बनेगा दैट इज द NaCl. वाटर प्लस CO2 रिलीज होगी. ऐसे ही NaCO3 जो है वो भी एक बेस है वो HCl के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या देगा हमें NaCl, वाटर और CO2 रिलीज होगी. ऐसे ही Na2SO3 जो है हमारा वो जब HCl के साथ रिएक्ट करेगा दिस इज गोइंग टू गिव NaCl H2O पर यहां पे कौन सी गैस रिलीज होगी SO2. तो ये हमारे यहाँ पे reactions हैं. Now the uses. So this hydrogen chloride it is used for the manufacture of chlorine, NH4Cl and glucose from the corn starch. It is also used for extracting the glue from the bones and for purifying the bone black. It is used in medicine. It is used as a laboratory reagent
तो इस तरीके से इसके ये यूजेस हैं। अब क्वेश्चन है कि जब HCl जो है हमारा रिएक्ट करता है विद आयरन, इट फॉर्म्स द फेरस क्लोराइड नॉट फेरिक क्लोराइड, व्हाई? सो यहाँ पे इसका रीजन क्या होगा? तो जब हमारी आयरन और HCl रिएक्ट करते हैं, इट लीड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ द FeCl2 प्लस H2। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो ये H2 हमारी लिब्रेट होती है ना, ये क्या करती है, इट प्रिवेंट्स द फॉर्मेशन ऑफ फेरिक क्लोराइड। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो ये H2 हमारी रिलीज होगी, दिस विल प्रिवेंट द ऑक्सीडेशन ऑफ FeCl2 टू FeCl3। तो इस वजह से हमारा यहाँ पे FeCl2 फॉर्म होता है, ना कि FeCl3। अब हम बात करते हैं ऑक्सोएसिड्स ऑफ हैलोजन्स। अब जो हमारा फ्लोरीन है, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, बहुत ज्यादा है, और साइज क्या है इसका, बहुत स्मॉल है। इस वजह से ये सिर्फ एक ही ऑक्सो एसिड बनाता है, दैट इज HOF, एंड इट इज नोन एज द फ्लोरिक एसिड, या फिर इसको हाइपोफ्लोरस एसिड भी कहते हैं। और बाकी के जो हैलोजन्स है हमारे, दे फॉर्म सेवरल ऑक्सो एसिड्स, एंड मोस्ट ऑफ द ऑक्सो एसिड्स दीज कांट इवन बी आइसोलेटेड इन द प्योर स्टेट। These oxoacids, these are stable only in the aqueous solution या फिर in the form of their salts. तो इसलिए यहाँ पे हमारे ये जो oxoacids हैं, कुछ these will be stable only either in the aqueous solution या फिर अपने salts के form में ये stable हो जाएंगे. So these are some of the oxoacids of halogens. तो यहाँ पे जैसे हमारा जो HOCl है, ये क्या बनाता है, जो Cl है वो क्या बनाएगा, hypochlorous acid बनाता है, that is the ऑक्सीडेशन 1, देन फिर HOClO, क्लोरस एसिड, HOClO2, HOClO3। तो ऐसे ही यहाँ पे HOFe बनेगा, ये मैंने आपको बता दिया। और जो Br है हमारा, इट फॉर्म्स ओनली दी हाइपोब्रोमस एसिड, ये हमारा हेलिक एसिड नहीं बनाता, दिस फॉर्म दी ब्रोमिक एसिड, दैट इज HOBrO2, और पर ब्रोमिक एसिड, दैट इज HOBrO3। ऐसे ही आयोडीन जो है हमारा, इट फॉर्म्स हाइपोआयोडस एसिड, ये भी हेलिक एसिड फॉर्म नहीं करता, तो हेलिक एसिड कौन फॉर्म करता है, सिर्फ हमारा क्लोरीन। और ये हमारा हेलिक एसिड इन 5 ऑक्सीडेशन स्टेट बनाएगा HOIO2, एंड इन द 7 ऑक्सीडेशन स्टेट HOIO3। तो ये हमारे यहाँ पे ऑक्सो एसिड्स हैं कुछ हैलोजन्स के। अब यहाँ पे ये हमारे कुछ ऑक्सो एसिड्स के स्ट्रक्चर्स दिए हुए हैं। दिस इज द हाइपरक्लोरस एसिड HOCl, दिस इज द क्लोरस एसिड HClO2, this is chloric acid HClO3, this is perchloric acid HClO4। तो यहाँ पे हमारे ये सारे के सारे ये structures हैं। तो यहाँ पे हमारे इन सभी के सभी oxo acids में chlorine की hybridization क्या है, it is sp3। तो ये यहाँ पे हमारे सारे के सारे oxo acids of halogens के structure हो गए। तो ये हमारे chlorine के structures थे। It is the structure of oxoacids of chlorine. Thank you.